तो है गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम आपको बताने वाले हैं ब्लूटूथ बोट के ब्लूटूथ से रिलेटेड कुछ जानकारियाँ, जिसमें आवाज़ कम होने मतलब ऑटोमेटिक आवाज़ कम हो जाती है, उसको फिर से अपनी आवाज़ कैसे बढ़ाएं। और इसमें कुछ किसी का बंद हो जाता है एक, तो उसमें इसको रीसेट करने के कुछ तरीके दिखाएंगे आपको। तो आइए चलते हैं। तो दोस्तों, आज इसमें हम जानेंगे कि कैसे हम इनको रीसेट करें और कैसे इनका वॉल्यूम ठीक ठाक बढ़ाएं। तो दोस्तों, हमको थोड़ी देर इनको ऐसे प्रेस करके रखना है, दोनों को। इनकी बटन जो दिख रही है ना आपको, ये इनको प्रेस करके रखना है ऐसे, कम से कम 1 से 2 बार। ये ब्लिंकिंग करेगी, बंद होगा, ये हो गया बंद, ये फिर से हो गया चालू, फिर से ऑफ हो गया, फिर से ऑन हो गया। अब ये ऑफ हो गया। इसको अब कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, इसको चार्जिंग केस में 3 से 4 सेकंड रख के रखना है आपको, ठीक है। रख देंगे हम, फिर इसको चार्जिंग केस से निकाल लेना है 4 सेकंड के बाद, और अपने फ़ोन स्क्रीन पे दिखाऊंगा आपको। आइए देखते हैं। तो दोस्तों, हमको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपल सा इसको निकाल के इससे डिस्कनेक्ट करना है। जैसे एयरपोर्ट आ रहा है, यहाँ पे अनपेयर का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, ये इस पर अनपेयर करना है, ठीक है। अनपेयर हो गया, उसके बाद एयरपोर्ट्स को फिर से कनेक्ट करना है। कनेक्ट हो रहा है, इसको कनेक्ट कर देना है, ठीक है। ये कनेक्ट हो गया। तो दोस्तों, इसके बाद क्लियर वॉइस आएगी, 100% फुल वॉल्यूम हो जाएगा आपका, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। थैंक यू दोस्तों। और आप यूट्यूब चैनल पर नए हों तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू। मिलते हैं दूसरे वीडियो में।